हेलो गाइस, तो मैं फिर से आई हूँ खाना लेके। तो आज का खाना में सिर्फ मैं बॉयल खाऊंगी। बॉयल में क्या है मैं आप लोगों को बता रही हूँ। तो बॉयल में है साग बॉयल, सरसा का मैंने सुबह में बनाया था, और डांग बोटी है, साथ में प्याज मरीच नमक भी है। और यहाँ पे थोड़ा सा सियाल का मीट है, पपीता दे के बनाया था, वो भी मैंने बॉयल बनाया था सुबह में गाइस। तो देखिए गाइस मैं कैसा खा रही हूँ। तो ये घर का डांग बोटी है, बाड़ी से मैंने तोड़ के लेके आया, मेरा मम्मी ने लगाया था घर पे। तो देखिए घर का जिनिस खाने से अच्छा लगता है गाइस। आप लोग का मुझे सपोर्ट करिएगा आप लोग। तो आप लोग का लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लोग का ढेर सारा मुझे प्यार दीजिएगा, और मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।